हम में से बहुत से लोगों को तो कभी न कभी तो हिचकी जरूर आई होगी। तो ऐसे में घर वाले कहते हैं कि हमें कोई याद कर रहा है, लेकिन दोस्तों इसके पीछे का असली कारण तो ये है। हम आपको बता दें कि हमारे छाती और पेट के बीच डायफ्राम एक मांसपेशी होती है जो हमारे फेफड़ों में हवा भरने का कार्य करती है। लेकिन जब हम कोई ज्यादा तीखा खाना या तेजी से हंसते हैं तो डायफ्राम को नियंत्रित करने वाली नसों में कुछ हलचल सी हो जाती है, तो हमारे फेफड़ों में तेजी से हवा अंदर जाती है, जिसके कारण हमें हिचकी की परेशानी उत्पन्न होती है। यह एक सामान्य बात है जो हर किसी इंसान में होती है। वैसे आपको कितनी बार हिचकी आई है कमेंट में जरूर बताना।